कैट बाहर निकालना है। अब हम इसको हवा मार लेते हैं, हवा मार के जो इसके अंदर थोड़ा सा भी कार्बन है वो भी निकल जाए। मज़ीद जब गाड़ी चलेगी तो और निकल जाएगा कार्बन उससे। इसके बाद उसकी फिटिंग करते हैं। अब आप देखिए इसका इंजन ऑयल, देखिए आप इंजन ऑयल तो बुरा हाल है, ऐसे लगता है। ये है इसकी कमर, आप देख रहे हैं, और ये अर्थ ड्रीम इंजन है इसका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज की जो वीडियो है वो होंडा सिविक 2017 मॉडल है, 1.5 टर्बो। ये गाड़ी पिक लेती नहीं है और हाई आरपीएम के ऊपर नॉकिंग करती है। इस पर हम काम करेंगे, पिक भी ठीक करेंगे और इसकी नॉकिंग भी ठीक करेंगे। तो देखिए वीडियो देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको और अच्छी वीडियो मिलती रहे। ये देखें वीडियो। ये है जी गाड़ी होंडा सिविक 2017 मॉडल है, 1.5 टर्बो है। देख रहे हैं आप, डैशबोर्ड सारा सिस्टम सारा इसका एक ही है। गाड़ी में स्टार्ट की है, गाड़ी स्टार्ट हो गई है और गाड़ी में कोई इंजन एरर, कोई ट्रैक्शन, कोई एबीएस, कोई साइन नहीं है। कंप्यूटर पर स्कैन करेंगे तब भी कोई कोड नहीं आएगा, सब कुछ ठीक है आप इस टाइम। और गाड़ी चली हुई है 68,000 किलोमीटर। जिनकी गाड़ी है वो गाड़ी बहुत रफ चलाते हैं और बहुत तेज़ चलाते हैं, सही स्पीड से गाड़ी चलाते हैं, उनको गाड़ी की ड्राइव का मज़ा नहीं आ रहा है। तो पहले कर लेते हैं हम स्कैनिंग और हेल्थ रिपोर्ट इसकी ले लेते हैं। तो इंजन में देखें कोई कोड नहीं है, ट्रांसमिशन में भी कोई कोड नहीं है, एबीएस में कोड आ रहा है, एयर बैग का कोड आ रहा है, मगर मेन चीज़ लॉकिंग पे हमने काम करना है, वो कोई एरर नहीं है। तो जो ये एरर आ रहे हैं इनको हम क्लियर कर लेंगे। ये तो बहुत सारे इसके आ रहे हैं कोड, ब्रेक में, एयर बैग में, इलेक्ट्रिक पावर स्टीयरिंग में, बीसीएम में, इन सब को हम कर लेते हैं क्लियर। इन सब को हम कर लेते हैं क्लियर। तो गाड़ी को ऑफ करेंगे, स्विच को ऑन करेंगे, ऑन हो गया, ऑन कर लेते हैं इनको क्लियर। अगर कोई कोड रह जाता है उस पर काम कर लेंगे। इंजन में और ट्रांसमिशन में कोई कोड नहीं है, हमें इसकी एक एक चीज़ चेक करनी पड़ेगी। ऐसे समझ आती है गाड़ी खुलेगी पता चलेगा क्या सूरत हाल है। सारे कोड क्लियर हो गए, सब नॉर्मल है, कोई एक्स्ट्रा कोड नहीं है। तो कंप्यूटर स्कैनिंग मुकम्मल हो गई है। अब गाड़ी को चेक करते हैं इसमें क्या इशू है। गाड़ी करते हैं स्टार्ट, दोबारा गाड़ी स्टार्ट हो गई, सब ओके माशाल्लाह, बिल्कुल ओके है। कंप्यूटराइज गाड़ी ओके है, इलेक्ट्रिक मसला कोई नहीं आ रहा, कोई सेंसर ख़राब नहीं है। अब हमने स्टेप बाय स्टेप चेक करना है क्या सूरत आ रही है। आप देख रहे हैं ये टर्बो 1.5 टर्बो, मेरी इस पर वीडियो भी है, लंदन मॉडल के ऊपर वीडियो है मेरी, 2022 के ऊपर मेरी वीडियो है टर्बो के ऊपर। ये एक नया फॉल्ट है तो आप शेयर करेंगे इसको। शुरू करते हैं गाड़ी काम। तो आपने सबसे पहले जो है वो आपने इसका एक इंजन खोलना है और आपने एयर फिल्टर चेक करना है। और हमने जैसे एयर फिल्टर चेक किया है इसका, तो ये मिट्टी से भरा हुआ है, बिल्कुल ब्लॉक है, क्योंकि ये ऑयली होता है, ये बहुत जल्दी गंदा, ऐसा लग रहा है जैसे 10,000 किलोमीटर तक इसको चेंज नहीं किया गया है। और आप देखते हैं इसका इंजन ऑयल, ये पहला फॉल्ट है, इसका इंजन ऑयल भी गंदा है बहुत ज़्यादा, और एयर फिल्टर भी चौक है। अगर यहाँ हम इंजन ऑयल डाल के एयर फिल्टर चेंज करके गाड़ी को ड्राइव करें तो आधा मसला यहीं हल हो जाएगा। जब गाड़ी आपके पास आ जाए और ये सूरत हाल हो तो फिर आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ चेक करनी चाहिए। अब एयर फिल्टर का ये हाल है तो और चीज़ों का क्या हाल होगा। आज हम इसकी फुल चेकअप करेंगे। फ्यूल पम्प, फ्यूल इंजेक्टर, एयर इनटेक, कैटालिटिक कन्वर्टर, ऑक्सीजन सेंसर, एयर पाइप, एक एक चीज़ चेक करेंगे और गाड़ी को क्लियर करके देंगे। तो ये तो आपने देख लिया कि ऑयल भी गंदा है और एयर फिल्टर भी कम चौक है। ये तो हमने ऑयल भी चेंज करना है इसका और एयर फिल्टर भी चेंज करना है। तो अब आ जाते हैं हम इसके फ्यूल पम्प के ऊपर। ये है जी इसका फ्यूल पम्प। गाड़ी वाले कहते हैं कि हमने मुकम्मल ये चेंज किया है, सिर्फ फ्यूल फ़िल्टर, फ्यूल पम्प भी वही है और स्टेनर भी वही है। तो वाकई ही ये चेंज हुआ हुआ है, हमने इसलिए खोला है कि चेक कर लें
कि गलत फ्यूल डालने की वजह से ये बंद तो नहीं होगा, ब्लॉक तो नहीं हो गया। तो हमने चेक किया है, तो ये आप देखें जो फ्यूल फिल्टर है, ये इसके अंदर जो है बिल्कुल कोई कार्बन नहीं है, ये बिल्कुल साफ़ है, ये बिल्कुल ओके है। और फ्यूल पम्प को जो प्रेशर हम चेक कर लेंगे, और जो इसकी स्टेनर है ये थोड़ा हमें लग रहा है कि गंदा है, ये हम चेंज कर लेंगे बस। फ्यूल फिल्टर इसका माशाल्लाह ओके है। ये हैं जी इसके स्पार्क प्लग NGK के डबल टिप रेडियम। ये 3 स्पार्क प्लग ठीक लग रहे हैं, और एक जो स्पार्क प्लग है वो लीक कर रहा है, आप देख रहे हैं, और दूसरा भी कमज़ोर है। तो ये स्पार्क प्लग जो है ये हम चेक कर लेते हैं मशीन के की क्या पोजीशन है। ये आप देख रहे हैं स्पार्क प्लग बहुत कमज़ोर करंट दे रहे हैं। एक फॉल्ट तो इसका एयर फिल्टर ऑयल फिल्टर का है, दूसरा फॉल्ट इसका स्पार्क प्लग का लॉकिंग करने का और पिक ना लेने का। फ्यूल पंप इसका ओके है, स्पार्क प्लग चेंज करने पड़ेंगे। ये है इसका एयर पाइप जो टर्बो के ऊपर लगा होता है, जहाँ से टर्बो एयर लेता है एक किनर वाली साइड। ये काफ़ी गंदा है, ये हम साफ़ कर लेंगे। अब खोल लेते हैं इसका ऑक्सीजन सेंसर। ऑक्सीजन सेंसर रंग से भरा हुआ है और इसके जो सुराख हैं ये बंद है। इसका मतलब है कैटलाइटिक किलोमीटर जो है इसका है वो चौका, क्योंकि इन्होंने फ्यूल फिल्टर चेंज किया, नया डाला है, तो कैटलाइटिक को साफ़ नहीं कराया। और कैटलाइटिक यहाँ से आप चेक करेंगे तो नज़र नहीं आएगा। कैटलाइटिक पूरा का पूरा हम बाहर निकालेंगे और इसको खोलेंगे, और सेंसर 1 और सेंसर 2 भी को अल्ट्रासोनिक करेंगे। और जो टर्बो वाली साइड है इसकी, ये भी गंदी है, इसको भी हम साफ़ करेंगे। और ये जो है फ्यूल पंप इसका मुकम्मल हमने फिट कर दिया है, ये ओके हो गया है, इसकी फिटिंग कर लेंगे, ये बिल्कुल ओके है। और थ्रॉटल बॉडी जो हमने इसकी खोली है तो बहुत गंदी है, ये हम साफ़ करेंगे। और एयर इनटेक्स वाली जो साइड इसकी है वो भी आपको दिखाते हैं, वो भी बिल्कुल गंदी है। ये आप देख रहे हैं एयर इनटेक भी इसका गंदा बहुत ज़्यादा हुआ है। इसको बाहर निकालते हैं और साफ़ करते हैं, और उसके बाद हम जो इसका है जी कैटाटा के मीटर, इसको खोलते हैं और उसको बाहर निकालते हैं। कैट को खोलने के लिए पहले आपने इसके जो काबले हैं 40 मिलीमीटर के, इनको WD-40 से स्प्रे कर लेना ताकि जंग उतर जाए। फिर आपने अच्छे टूल से इनको खोलना है। और फ्यूल पम्प को जो हमने चेक किया है प्रेशर, तो प्रेशर इसका ओके है, 55 पे प्रेशर किया है और 45 पे इसका होल्ड है। पम्प बिल्कुल ओके ओके होगा माशाल्लाह। अब जो इसके काबले हैं, काबले जो इसके हैं वो बहुत टाइट हैं। 4 ऊपर लगे होते हैं कैटाटिक के और 3 नीचे लगे होते हैं, 2 लगे होते हैं साइडों पे। इस कैटाटिक को 9 लगे होते हैं काबले। हमने 3 सॉकेट हमने इसके साथ लगाई हैं, और तीनों तीनों जो है वो खोलने का नाम ही ले रही है। फिर हमारा ये पूरा ये हमने मेरे पास नया टूल है माशाल्लाह। मैं बहुत शौकीन हूँ टूल्स का, मैंने अच्छे टूल रखे हुए हैं ताकि यार कि कोई काबला स्लिप ना हो। तो वर्कशॉप में जब आप काम करते हैं तो साथ साथ टूल भी मेंटेन होने चाहिए, ताकि आपको कुछ चीज़ खोलने वक्त परेशानी बने तो आपके पास एक मज़ीद अच्छा टूल हो जिससे आप ये खोल लें। तो अब इसको खोलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कौन सी गाड़ी है? टक टक टक। ये इसके अलावा कोई और किसी ने नहीं खोला है जी। गुड। कैटलाइटिक के काबले जो माशाल्लाह खुल गए हैं अच्छा टूल होने की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह। और ये आ गया है जी इसका एयर इनटेक बाहर, और इसका एयर इनटेक बहुत छोटा होता है, इसीलिए ये गाड़ी की एयर वाली जो साइड है ये काफ़ी देखें गंदी है, देख रहे हैं। ये है फॉल्ट इसका, ना पिक लेना और लॉकिंग करना, एक क्लीनर का गंदा होना, एयर इनटेक का गंदा होना। और एयर इनटेक वाली साइड काफ़ी गंदी है, और इंजन वाली साइड भी आपको दिखाऊंगा, ये बहुत ही गंदा है एयर इनटेक इसका। इसका होता है बहुत छोटा है एयर इनटेक, ये पता नहीं छोटा क्यों दिया इस मॉडल में इन्होंने। और ये देख रहे हैं आप, इसको हम साफ़ कर लेंगे। और ये है देखिए यहाँ पे, ये देखें ना आप, जो 4 नंबर वाली साइड है ना, ये बिल्कुल ब्लॉक है, आपको हेड के वाल नज़र ही नहीं आ रहे हैं। और ये लगी हुई है नीचे इसकी फ्यूल इंजेक्टर, इनको खोलते हैं और बाहर निकालते हैं। ये ऐसी फ्यूल इंजेक्टर की कॉमन रेल है, और पहले आप इसकी कॉमन रेल बाहर निकालेंगे। ये जी कॉमन रेल बाहर आ गई है। ये है जी इसकी कॉमन रेल, ये तो साफ़ लग रही है क्योंकि फ्यूल फिल्टर साफ़ है, ये भी साफ़ है। और जब आपने कॉमन रेल खोलनी है तो आपने इसको चेक कर लेना है ये ब्लॉक है कि नहीं। और ये इसका एयर मास फ्लो सेंसर है, सेम टोयोटा कोरोला की तरह है मगर आगे से थोड़ा डिफरेंट है, ये आप देख रहे हैं। ये भी बिल्कुल ओके है, एयर मास फ्लो सेंसर जो है ये भी ओके है, हम इसको साफ़ करेंगे मज़ीद। और ये आ गया जी कैटलाइटिक किलोमीटर बाहर पूरे का पूरा,
और ये गंदा है और ये ब्लॉक है। इसकी वजह से गाड़ी पिक सही लेती नहीं है और नॉकिंग भी करती है। इसलिए हम स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ बाहर निकाल लिया उन्होंने। जब तक हम एक एक चीज़ देखें आप ज़रा, एग्जॉस्ट साइड बिल्कुल बंद हुई है कार्बन से। देखें आप, ये देख रहे हैं आप, ये टर्बो की एग्जॉस्ट साइड है। जब गाड़ी को ये उठाते होंगे तो गाड़ी नॉक करते हुए पिक लेती नहीं होगी, क्योंकि एग्जॉस्ट साइड बिल्कुल बंद है इसकी। तो इसको खोलते हैं सेंसर को, सेंसर 2 को, फिर दिखाते हैं आपको। ये देखें, ओए होए होए होए, बिल्कुल बंद पड़ा हुआ है, देख रहे हैं आप। जब फ्यूल फिल्टर इनका बंद हुआ है तो इन्होंने बकाया काम नहीं कराए और सिर्फ उन्होंने फ्यूल फिल्टर चेंज कर लिया, मगर फ्यूल फिल्टर चेंज करने से मसला हल नहीं हुआ। ये देख रहे हैं आप, फ्यूल इंजेक्टर भी इसके आगे से बिल्कुल बंद हैं, काले स्याह हुए हैं। फ्यूल इंजेक्टर को हम करेंगे ग्रीन, इनको करेंगे अल्ट्रासोनिक। ये हम लगा रहे हैं, इनको अल्ट्रासोनिक लगा दिया और फिर 1 2 और चारों चारों जो इसके हैं ये फ्यूल इंजेक्टर ये हमने अल्ट्रासोनिक लगा दिए हैं। इनको आपको टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ इनको अल्ट्रासोनिक कर लेंगे तो ये ओके हो जाएंगे। और ये है जी कैटालिटिक कन्वर्टर। हम पहले इसको डाल लेते हैं इसके अंदर कैट वाश लिक्विड। डालने के बाद उसको साफ़ कर लेते हैं अच्छी तरीके के साथ। कैट वाश लिक्विड के बगैर आप इसको साफ़ नहीं करना है। और ये इसका इंजन ऑयल आ गया जी, ये देखें जी इसका इंजन ऑयल। और ये इसके स्पार्क हमने इसके ओरिजिनल मंगवा लिए हैं ये। अब आपको हमारी शॉप से भी इंजन ऑयल, एयर फिल्टर, स्पार्क प्लग सब मिलेंगे। हम लोग स्पेयर पार्ट का जो काम है वो शुरू कर रहे हैं। अभी हम जो वर्कशॉप है वो उसको तैयार कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पार्ट्स का इंशाल्लाह हफ्ते 2 के अंदर अंदर हमारे पार्ट्स भी अपने वर्कशॉप से मिलना शुरू हो जाएंगे और ये चीज़ें बाहर से लेनी नहीं पड़ेंगी। ये है इसका IL020। ये इसके स्पार्क प्लग हैं NGK के, अपने ओरिजिनल रेडियम स्पार्क प्लग। इसके अंदर डबल टिप रेडियम नहीं आते, सिंपल आते हैं पाकिस्तानी होंडा सिविक के अंदर। ये इसका नंबर है, ये इसके ओरिजिनल स्पार्क प्लग हैं। ये अच्छे खासे महंगे होते हैं ये। और इनको हम अब टेस्ट कर लेंगे मशीन के ऊपर। ऑयल फिल्टर, एयर फिल्टर भी आप देख रहे आप लिया आपने। और ये इसके पुराने स्पार्क प्लग हैं और ये हैं इसके नए। और आप चेक कर लें डिफरेंट। आप मशीन के ज़रिए हम लोग स्पार्क प्लग टेस्ट कर लेते हैं, फ्यूल पम्प गेज भी चेक कर लेते हैं, इंजेक्टर मशीन भी साफ़ कर लेते हैं, ऑक्सीजन सिस्टम 1 2 मशीन भी साफ़ कर लेते हैं। ये चीज़ें जब हम साफ़ करते हैं तो हमें तसल्ली हो जाती है कि आल चीज़ें ओके हैं। जब हम गाड़ी की ड्राइव लेते हैं तो हम लोग ईजी होते हैं कि हर चीज़ ओके, अल्हम्दुलिल्लाह कोई मसला इंशाल्लाह नहीं होगा। तो ये आप देख रहे हैं, ये है इसके स्पार्क प्लग ब्रांड न्यू। देख रहे हैं किस तरह ये स्पार्क देने की तरह रस दे रहे हैं और बिल्कुल एग्जैक्ट दे रहे हैं। देख रहे हैं आप, अपने जो इसके हैं वो बहुत कमज़ोर थे, ये इसके हैं नए। देखा आपने, मेरे को ओके माशाल्लाह। तो जब नए स्पार्क प्लग भी आप फिट करें तो पहले उनको लगाने से पहले उनको इसी तरह ही चेक कर लें, ये ओके है। ये हम गाड़ी में फिट कर लेते हैं। ये जी, ये एक, ये दो, 3 और 4। तो ये लगा दिया हम लोगों ने। इसको हम टाइट कर लेते हैं। 14 मिलीमीटर का साइज़ है ये। इसको हम टाइट कर लेंगे 14 मिलीमीटर की सकड़ के साथ। अच्छा जी, अब आ जाते हैं हम जी एयर इनटेक के पास। एयर इनटेक से बिल्कुल साफ़ हो गया, एयर इनटेक बिल्कुल साफ़ हो गया इसका। और इसका जो टर्बो लाइन है एयर वाली, वो भी आपको दिखाते हैं। ये है टर्बो लाइन, इसका भी साफ़ होना ज़रूरी है। जब ये खोलें, इनको साफ़ करें, इनके जो रबड़ जैन होते हैं वो चेक करके, ताकि कहीं से एयर लीक ना हो। बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड काम है इस गाड़ी का, आपने तसल्ली से करना है, कोई चीज़ छोड़नी नहीं है। ये है जी इसका कैटालिटिक कन्वर्टर। ये आप देखें इसके अंदर कितना कार्बन है। हम लोगों ने कैट वाश लिक्विड डाल के छोड़ दिया था इसको। अब आपको दिखाती हैं, देख रहे हैं आप, अभी तक ये निकल नहीं रहा है, तो इतना गंदा है ये। अब इससे कैट वाश निकलना शुरू हुआ है और अच्छा खासा कार्बन है। अब डालेंगे इसके अंदर पानी और अब आपको दिखाते हैं। ये देखिए आप, बिल्कुल बंद है ये, आप देख रहे हैं कार्बन से भरा हुआ है। अब गाड़ी को ड्राइव करने का मज़ा आएगा कि कैट साफ़ हो गया माशाल्लाह। इनटेक, फ्यूल इंजेक्टर, स्पार्क प्लग, अब गाड़ी ज़ीरो जाएगी और गाड़ी अच्छी परफॉर्मेंस देगी, फ्यूल एवरेज अच्छी देगी, पिक अच्छी देगी और नॉकिंग नहीं करेगी। और जब आप ये सारा काम कराएं, काम करने के बाद V पावर पेट्रोल यूज़ करें, ताकि मज़ीद भी इंजन के अंदर कार्बन है तो भी निकल जाए।
ये देखिए बिल्कुल बिल्कुल साफ पानी आना शुरू हो गया है, कैटालिटिक बिल्कुल साफ हो गया है। माशाल्लाह कैटालिटिक बिल्कुल साफ हो गया, एक एक सुराख जो है साफ हो के बिल्कुल क्लियर नज़र आ रहा है, आप देख रहे हैं ये है। अब आपको दिखाते हैं दूसरी साइड से। अ, ये देखें आप, देख रहे हैं आप, बिल्कुल साफ होगा माशाल्लाह। जब भी आपने होंडा सिविक टर्बो का कैटालिटिक साफ करना है तो आपने पूरा का पूरा कैट बाहर निकालना है। अब हम इसको हवा मार लेते हैं, हवा मार के जो इसके अंदर थोड़ा सा भी कार्बन है वो भी निकल जाए। मज़ीद जब गाड़ी चलेगी तो और निकल जाएगा कार्बन उससे। इसके बाद हम उसकी फिटिंग करते हैं। अब आप देखिए इसका इंजन ऑयल, देखिए आप, इंजन ऑयल तो बुरा हाल है, ऐसे लगता है जैसे डीजल गाड़ी है, चेंज ही नहीं किया। इंजन ऑयल की तरफ ध्यान नहीं दिया और इसके एयर फिल्टर की तरफ ध्यान नहीं दिया और फ्यूल फिल्टर चेंज करवाया है, और जिसने चेंज किया उन्होंने भी चेक नहीं किया कि इसकी बकाया क्या सूरत है। देखिए एग्जॉस्ट साइड भी साफ़ होगी माशाल्लाह। अब इसका जो डाटा किलोमीटर है इसकी फिटिंग करते हैं। आप लोग एयर फिल्टर ऑयल फिल्टर का ख़ास ख्याल किया करें, ये गाड़ी की लाइफ है। अगर इंजन ऑयल अच्छा नहीं होगा तो इंजन अच्छा नहीं होगा। अल्हम्दुलिल्लाह टाइम पे आ गए हैं, इंजन ऑयल चेंज हो जाएगा इसका और एयर फिल्टर चेंज हो जाएगा। आप गाड़ी का इंजन भी सेफ हो जाएगा और गाड़ी भी ईजी हो जाएगी। ये सब चीज़ें करना बहुत ज़रूरी हैं। अगर आप गाड़ी को रफ़ चलाते हैं तो 60,000 किलोमीटर के बाद फुल ट्यूनिंग लाजमी करवाएं। ये जी इसके जो है फ्यूल इंजेक्टर और इसके ऑक्सीजन सेंसर ये सब अल्ट्रासोनिक हो गए हैं। ये आप देखिए बिल्कुल साफ़ हो गए हैं, बिल्कुल साफ़ हो गए हैं माशाल्लाह। तो इनकी हम फिटिंग कर लेंगे। अल्ट्रासोनिक पे जब हम ऑक्सीजन सेंसर करते हैं क्लीन, तो इसके अंदर जो हीट सर्किट एलिमेंट होता है वो बिल्कुल साफ़ हो जाता है और उसको एग्जॉस्ट जब मिलती है बिल्कुल फ्रेश मिलती है और अपने फ्यूल मिक्सचर को बेहतरीन करता है और गाड़ी की परफॉर्मेंस में बहुत बेहतरी आती है। और ये इसकी अल्ट्रासोनिक हो गए हैं फ्यूल इंजेक्टर, ये बिल्कुल देख रहे हैं आगे से आप देखें इनको बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। आप ये अच्छा स्प्रे करेंगे और चारों के चारों बिल्कुल सेम हो गए हैं माशाल्लाह। अब इनकी फिटिंग करते हैं। और ये जो एयर इनटेक वाली साइड है इंजन की ये भी साफ़ हो गई है, बिल्कुल साफ़ हो गई है, बिल्कुल साफ़ हो गई माशाल्लाह, बिल्कुल ओके हो गई है। और कैटलाइटिक इन्वर्टर की फिटिंग हो रही है और ये हम लोगों ने फिटिंग कर दी मुकम्मल। और अब हम लगा रहे हैं इसके ऊपर इसकी प्लेट, इसकी फिटिंग कर देंगे। और ये है जी कॉमरेल, ये है इसकी कॉमरेल आप देख रहे हैं। और ये अर्थ ड्रीम इंजन है इसका, और ये कैटलाइटिक इन्वर्टर है, ऑक्सीजन सेंसर भी इसका लगाना है। और ये जो इसकी कमर रेल है इसके ऊपर जो है वो लिखा होता है कि आपने इसका जो सेंसर है प्रेशर सेंसर उसको रिमूव नहीं करना, डोंट रिमूव द सेंसर। ये प्रेशर सेंसर है, इसको आपने रिमूव नहीं करना है, इसको आपने करना है क्लीन, क्लीन करने के बाद आपने इसको फिट कर देना है। ये सेंसर आपने कभी भी नहीं खोलना, और इसको खोलेंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। कॉमन रेल को आपने साफ़ करना है। तो अब हम इसका जो है जी इंजन ऑयल हमने निकाल दिया था, आपने दिखाया मैंने आपको, बहुत गंदा था। तो ये हम नया इंजन ऑयल डाल रहे हैं 020। और ये कॉमन रेल लग गई है, इसकी फिट हो गई है, फ्यूज इंजेक्टर इसके फिट हो गए माशाल्लाह, अच्छी तरीके से लग गए हैं। अब गाड़ी की हम स्टेप बाय स्टेप फिटिंग करेंगे। इसके बाद लगेगा, ये देखिए ये लगा हुआ है सेंसर 1, वो लगा हुआ है सेंसर 2, कैटलाइटिक के बटन लग गया, इसका टर्बो का एयर पैप लग गया। आप इसके एक कीटर देखिए धुल के बिल्कुल साफ़ हो गया है और सब चीज़ें माशाल्लाह लगी हैं। और ये इसका एयर फिल्टर नया, और ये इसका है एयर इनटेक साफ़ होने के बाद फिटिंग हो रही है इसकी। और ये देखिए ब्रांड न्यू इसका ओरिजिनल एयर फिल्टर हम इसका लगा रहे हैं 020। आप इसमें ऑयल डाल रहे हैं तो एयर फिल्टर भी 8000 किलोमीटर वाला होना चाहिए। आप ये ऑयल 8000 किलोमीटर चला सकते हैं या 7000 किलोमीटर आप इसको चला सकते हैं, इस ऑयल को 020 को। ये लॉन्ग लाइफ होता है, अच्छा ऑयल होता है। 10,000 तक चलाना अच्छी बात नहीं है, 7,000 तक या 8,000 तक इसको आप चला सकते हैं। अब बशर्ते आपका एयर फिल्टर जो है वो अच्छा होना चाहिए। और एयर फिल्टर को आपने जो है वो कम से कम 5,000 किलोमीटर के बाद चेक करना है, देखना है क्या पोजीशन है, बहुत गंदा है तो चेंज कर लेना है, अगर थोड़ा सा गंदा नहीं है तो साफ़ कर लेना है। ये आप देख रहे हैं ये इसका एयर पैप है, ये हम लगाएंगे, सब फिटिंग इसकी होगी माशाल्लाह। और जो इसका स्टिक है ऑयल की वो भी लगी माशाल्लाह सारा। और एक गिनर की हम फिटिंग कर लेते हैं।
अब हमने फिट करनी है इसकी थर्ड बॉडी देख रहे हैं आप, बिल्कुल नहीं होगी है, बहुत गंदी थर्ड बॉडी बिल्कुल नहीं होगी। इसकी फिटिंग कर लेते हैं और अच्छी तरीके से टाइट कर लेते हैं। इसके पानी वाले पाइप अच्छी तरीके से लगा लेंगे ताकि वहाँ से कूलेंट लीक ना करे। अब सारी फिटिंग करने के बाद हम गाड़ी को करते हैं स्टार्ट और चेक करते हैं। माशाल्लाह गाड़ी इस टाइम स्टार्ट है। आरपीएम इसके में हाई है क्योंकि गाड़ी थोड़ा सेल्फ लंबा लिया है, फ्यूल पंप खाली था, इंजेक्टर खाली थे। गाड़ी हो गई स्टार्ट, बिल्कुल ओके है। ये आप देख रहे हैं इंजन का साउंड, गाड़ी का इंजन साउंड माशाल्लाह बहुत अच्छा है। अब हमने करनी है कंप्यूटर स्कैनिंग क्योंकि इसके इंजन आरपीएम हाई है। थर्ड बॉडी को करना है हमने रीसेट। जब थर्ड बॉडी को रीसेट करेंगे तो आरपीएम ऑटोमेटिकली अपनी जगह पे आ जाएंगे। ये हो गई है जी थर्ड बॉडी रीसेट, करते हैं ओके, पे करते हैं ओके। तो जब सारा काम आपने करना है तो उसके बाद आपने गाड़ी की प्रोग्रामिंग लाजमी करनी है, थर्ड को रीसेट लाजमी करना है। ये आप देखें, अब इंजन इसके जो आरपीएम है बिल्कुल लो हो जाएंगे और अपनी जगह पे आ जाएंगे जो इसके होते हैं ओरिजिनल 750 आइडियल आरपीएम जो इसके होते हैं। ठीक है जी, ये देखें आगे माशाल्लाह। अब हम गाड़ी को करेंगे ड्राइव और चेक करेंगे कि गाड़ी क्या पोजीशन है। जगह नहीं दे रहे ना, रिमोट हुई थी मजा में। हाँ जी, बॉर्डर में थी। माशाल्लाह, असल रास्ता नहीं है ना। हाँ नहीं, छोड़ दो खैर, ये पता नहीं हो गया मोटर बाइक। माशाल्लाह गाड़ी की पिक बहुत अच्छी हो गई है, गाड़ी स्मूथ हो गई है और बहुत अच्छी गाड़ी पिक ले रही है। जो फॉल्ट था आपने शेयर किया, वीडियो अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज 5 टाइम कैम करें, दूसरी पढ़ें, दो में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।